दोस्तों एलके इलेक्ट्रॉनिक शॉप में आपका स्वागत है। तो आज मेरे पास देखिए ये होम थिएटर टावर आया है। तो अभी देखते हैं इसमें, पहले इसको लाइन इन करेंगे, इसमें देखेंगे इसमें क्या हुआ है। तो देख सकते हैं आपके सामने है। तो पहले हम इसको डिस्प्ले को आगे कर लेते हैं। यहाँ पे मेरा सीरीज बोर्ड रहा, यहाँ पे हम सीरीज बोर्ड में देंगे और पावर प्लग को लगा दिए। अब ऑन करेंगे। देखिए यहाँ पे हाई लिखा गया है, ब्लूटूथ भी लिखा गया है। देखते हैं, वॉल्यूम दे दिए। मोबाइल से क्या करेंगे, इसे पहले चेक करेंगे। हल्का हल्का हमिंग आ रहा है, हल्का हल्का हमिंग आ रहा है। तब क्या करेंगे, इसे फेयर करके देखेंगे ब्लूटूथ को मोबाइल से। ये हम अपना मोबाइल लेंगे, उसके बाद करके देखेंगे। देखिए यहाँ पे फेयर का आवाज़ आ गया है। हम यहाँ से अपना सॉन्ग निकाल लेते हैं। हम हल्का सा बजा के दिखाएंगे, ज़्यादा देर नहीं बजा के दिखाएंगे आपको। देखिए यहाँ से हम वॉल्यूम को फुल कर दिए हैं, सिर्फ हमिंग आ रहा है। देखिए यहाँ से हम फुल कर देते हैं इसको। देखिए 40, 50 इसका हमिंग आ रहा है। देखिए आवाज़ क्या करते हैं, उसको आप खोल लेते हैं। अब क्या करेंगे, इसे हम खोलने के लिए पहले हम अपना कैमरा को सेटअप करते हैं। यहाँ से इसको हम खोल लिए हैं। इसको अब हम नीचे रखेंगे। हम यहाँ पे हम होम थिएटर को यहाँ पे रख दिए हैं। अब इसका ये हम बोर्ड खोल लेंगे, क्योंकि ऐसे हमें डिस्टर्ब होगा सही करने में। यहाँ से हम खोलते हैं। यहाँ पे स्क्रू लगा है, 2 स्क्रू लगा हुआ रहता है। यहाँ पे जो 2 स्क्रू रहता है उसको खोलना पड़ता है बढ़िया से, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। ये नट इधर से फंसा हुआ है। अब क्या करेंगे, हम तो खोल लिए हैं। यहाँ से देखते हैं कि एसी में प्रॉब्लम है या इसलिए हम एक एक ऐसी चेक करके दिखाएंगे। ये रहा मेरा स्पीकर, यहाँ पे रख रहे हैं इसको। और पहले हम ग्राउंड में इसको टेस्ट करेंगे। इसके बाद तीनों स्पीकर को तीनों ऐसी को चेक करेंगे कि कौन सा मेरा ख़राब है। तो क्या करेंगे, पहले हम सोल्डरिंग से हम ये ग्राउंड को अटैच करेंगे। यहाँ पे जो यहाँ ग्राउंड रहता है, देखिए यहाँ पे ग्राउंड अटैच कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, सॉन्ग को प्ले करें। देखिए हल्का हल्का वाइब्रेट हो रहा है। देखिए हल्का हल्का वाइब्रेट हो रहा है। दूसरे में देखते हैं। दूसरा में उतना यानी कि नहीं, ये भी ख़राब है। इसको देख लीजिए। इसमें ये एसी एक एसी मेरा सही है, इसलिए वहाँ पे आवाज़ जा रहा है। मेरा 2 ख़राब है। देख सकते, एक एसी मेरा सही है, इसमें 1 एसी सही है और 2 एसी ख़राब है इसमें। तो क्या करेंगे, हम तीनों एसी को चेंज करेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये ग्राउंड को पहले खोलते हैं, लाइन से डिस्कनेक्ट करेंगे। मोबाइल को साइड में रखें।
देखिए यहाँ पे जो 3 ये ऐसी लगा है, इसको पहले हम बाहर निकालते हैं। यहाँ से अब क्या करेंगे, हम ये वायर ले लिए हैं, अब इस ऐसी तीनों को बाहर निकालेंगे वायर की मदद से। इसमें पेस्ट लगा लेते हैं पहले। तीनों ऐसी को ड्राई सोल्डिंग कर रहे हैं, अभी तीनों को निकालते हैं। हम यहाँ पे ये तीनों ऐसी को खोल लिए हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे हम ऐसी को चेक करके दिखा देते हैं, क्योंकि डिजिटल में उसका रीडिंग सही नहीं दिखाता है, लेकिन फिर भी हम आपको चेक करके दिखा देते हैं। देखिए ये मेरा ग्राउंड रहा, ये वाला, ये बीच वाला ग्राउंड से अटैच रहता है, देखिए, ठीक है। और यहाँ पे चेक करते हैं, देखिए 1908 दिखा रहा है, ठीक है। ये पुराना वाला एसी है, ये तीनों। अब हम 3 नया एसी लेते हैं। यहाँ पे हम 3 नया एसी ले लिए हैं। अब इसको चेक करते हैं, यहाँ ग्राउंड रख दिए, ये ग्राउंड का रहा। और इस लेग से उठाते हैं, देखिए आके चला जाता है, इसका मतलब ये एसी ख़राब है, ये एसी हमारा बढ़िया है। ये तीनों एसी को पहले हटाते हैं, तीनों एसी को हटा दिए। उसके बाद हम बोर्ड में लगाएंगे। पहले हम यहाँ पे तीनों एसी को देखिए इधर से हम घुसा दिए यहाँ पे पीवीसी में। अब तीनों को सोल्डरिंग कर लेते हैं, तीनों को हम सोल्डरिंग कर लेंगे। पहले हम यहाँ से रंगा लिए, इसमें हल्का हल्का पेस्ट लगाएंगे। इसमें पेस्ट लगाने के बाद यहाँ पे कंपनी में रही सोल्डरिंग कर लिए। एक लेग में करेंगे पहले कोना कोने, उसके बाद तब यहाँ करेंगे। बॉडी हो गया। पहले कोना कोने हम लेग में कर रहे हैं। हाँ, लेकिन मतलब खाली बैठी का हो गया। अब इसमें करते हैं पहले या फिर सोल्डरिंग कर लेते हैं कोना कोने। हम यहाँ से सब एसी के लेग में हम सोल्डरिंग करते हैं। पहले बढ़िया से करना है, एक भी लेग नहीं छूटना चाहिए, नहीं तो साउंड नहीं आएगा, साउंड में प्रॉब्लम हो जाएगा। देखिए इसमें करना है, बढ़िया से करना है। और इसको सोल्डरिंग करने के बाद पेट्रोल से और ब्रश से क्या करना है, इसे पहले साफ करना है, क्लीन करना है, तब जो है क्लियर आवाज़ रहेगा इसका। देखिए कर दिए। अब हम ब्रश लेंगे और पेट्रोल से साफ करेंगे हम, क्योंकि मेरे पास वो थिनर जो रहता है वो नहीं है। और साफ करने के बाद ये जो प्लेट रहता है, ये इसको हीटसिंक प्लेट बोलते हैं, ठीक है। ये हीटसिंक प्लेट को यहाँ पर पेस्ट लगाएंगे। वो पेस्ट रहता है जो कि हीटसिंक में काम देता है, वो ठंडा करता है प्लेट को। क्या करते हैं, पहले इसको क्लीन करते हैं। ब्रश ले लिए और पेट्रोल लेंगे और क्लीन करते हैं पहले इसको। हम यहाँ क्लीन करेंगे इसको। यहाँ से क्लीन कर लिए, ठीक है। अब इसको प्लेट लगा, पेस्ट ले लिए हीटसिंक पेस्ट, इसको यहाँ से लेंगे ऐसे चम्मच की तरह और इसमें मखाना है बढ़िया से। इसमें देखिए यहाँ से लगा देना ऐसे करके, ये लग गया। इसको पैकिंग करते हैं प्लेट लगा के। देखिए हम यहाँ पर हीटसिंक पेस्ट भी लगा दी है और स्क्रू को भी टाइट कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, अब बात क्या आता है, अब हम इसको चेक करेंगे, मेन पावर प्लग में लगाएंगे और देखेंगे क्या रिस्पांस है। यहाँ पे वो तार जो पहले खोले थे ग्राउंड में जोड़ने के लिए, इसको पहले लगाते हैं, ठीक है।
देखिए इस तरह का आपके पास प्रॉब्लम आए तो क्या करना, सबसे पहले आपको एसी चेंज करना है। जैसे कि हम यहाँ पे देखिए हम ये तीनों एसी को चेंज कर दिए हैं, देखिए चेंज कर दिए। सबसे पहले आपको एसी को चेंज करना है, उसके बाद देखना है पीयूसी में क्या हुआ है। अगर आपका ये डायोड ख़राब रहेगा तो जैसे कि आप चेक कर लीजिएगा, बीप का साउंड आएगा तब एसी नहीं लगाइएगा। तो क्या करते हैं, इसको हम मेन पावर प्लग में लगाते हैं। यहाँ पे हम लगाएं, बटन कौन करेंगे, देखते हैं हमें तो आया ब्लूटूथ मोड्स बोल दिया है। तो क्या करेंगे, अब इसका आवाज़ चेक करते हैं कि मेरा से पहले से आवाज़ सही है। उस टाइम तो सिर्फ बेस ही आ रहा था। तो अब सॉन्ग को प्ले करेंगे, क्लियर हुआ, देखिए ब्लूटूथ मोड। फिर बोला मेरा हिल गया था प्लग वहाँ से, देखिए आवाज़ मेरा यहाँ से बढ़िया आ रहा है, ठीक है, यहाँ से आवाज़ मेरा क्लियर है। यहाँ से मेरा आवाज़ क्लियर हो गया। साउंड को और फुल करते हैं, ठीक है, आवाज़ मेरा यानी कि मेरा होम थिएटर सही हो गया। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।